बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रिकाज़ में खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज हमारे पास जौन सी गाड़ी आई है ये होंडा विज़ल है। इसमें मिस फायर सिलेंडर का कोड आ रहे हैं 1 2 3 4, चारों सिलेंडरों के कोड आ रहे हैं, जिसकी वजह से इसकी सारी लाइटें ऑन हो जाती हैं और गाड़ी मिसिंग भी करती है। तो इसको हम ECU फ्लैशर के साथ इसके कंप्यूटर में से कोड को ख़त्म कर देंगे, जिसकी वजह से ये दोबारा एरर नहीं आएगा। ये इसके इंजेक्टर ख़राब होने की वजह से इसमें एरर आ जाता है। तो इंजेक्टर काफ़ी महंगे हैं इसके, तो इसलिए हम इसको ECU में से ही कोड को ऑफ़ कर देंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। तो सबसे पहले हमने इसको साथ कनेक्ट कर लेना है। PCM फ्लैशर को ऑन करेंगे। PCM फ्लैशर को ऑन करने के बाद हम जौन सी भी इसकी फ़ाइल होगी उसको हम आइडेंटिफिकेशन करेंगे। आइडेंटिफिकेशन के बाद हमें पता चलेगा इसमें से इसकी फ़ाइल कितने MB की है और इसकी सारी तफसील का पता चलेगा। आइडेंटिफिकेशन करने के बाद हम इसमें से फ़ाइल को प्रोग्राम कर देंगे, तो ये कोड इसमें से परमानेंटली ख़त्म हो जाएगा। तो इसका जौन सा पार्ट नंबर है ये 6J670 है। तो इसको राइट करने के लिए हम उसी नंबर की फ़ाइल इसमें प्रोग्राम करेंगे। फ़ाइल प्रोग्राम करने के लिए आपके पास पहले फ़ाइल मौजूद होनी चाहिए जो इसमें हमने राइट करनी है। तो हमारे पास उस कैलिब्रेशन नंबर की फ़ाइल मौजूद है, तो हम इसमें से फ़ाइल को डाल के इसमें से कोड को रिमूव कर देंगे, जिसकी वजह से ये दोबारा मिस फायर सिलेंडर के कोड नहीं आएंगे और इसकी लाइटें भी ऑन नहीं होंगी और बैटरियों पे भी प्रॉपर गाड़ी जाएगी और गाड़ी की एवरेज भी बेहतर हो जाएगी। क्योंकि मिस फायर सिलेंडर के जब एरर आ जाते हैं तो इसकी बहुत सी लाइट्स ऑन हो जाती हैं और गाड़ी बैटरियों पे भी नहीं जाती और गाड़ी मिसिंग भी करती है। तो हमें ये उस कैलिब्रेशन नंबर की फ़ाइल मिल गई है, तो इसको हम प्रोग्राम कर देंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। तो ये फ़ाइल हमने लोड कर ली है, तो इसमें हम अब राइट कर देंगे। फ़ाइल जब हम इसमें राइट करेंगे तो इसमें से पहले वाली फ़ाइल जौन सी होगी वो ख़ुद ब खुद रेज़ हो जाएगी। इसलिए जब हमने इसकी फ़ाइल को प्रोग्राम करना है तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इसकी जौन सी लीड वगैरह डिस्कनेक्ट ना हो, जिससे अगर लीड वगैरह डिस्कनेक्ट होगी तो इसका कंप्यूटर जौन सा है वो बिल्कुल बंद हो जाएगा और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होगी। तो जैसे ही हमने इसको ओके किया तो ये पहला जौन सा डेटा है वो इसमें से रेज़ कर रहा है। अब जो थोड़ा टाइम लेगा रेज़ करने के बाद दोबारा इसमें फ़ाइल को प्रोग्राम करना शुरू हो गया है। तो ये तकरीबन 2 से 3 मिनट लेगा इसमें से डेटा प्रोग्राम करने में। जब हम इसमें से प्रोग्राम करेंगे तो पहली जौन सी फ़ाइल वो ख़त्म हो जाएगी, तो ये सारी लाइटें ऑन हो जाएंगी इसकी। तो ये डाटा इसमें प्रोग्राम हो रहा है, जिसकी वजह से इसकी सारी लाइटें ऑन हो गई हैं। तो जब ये मुकम्मल हो जाएगा प्रोसीजर तो ख़ुद ब खुद ये लाइटें सारी ऑफ हो जाएंगी और दोबारा गाड़ी बंद करके दोबारा स्टार्ट करेंगे तो ये अपनी नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगी। इसमें से किसी ने कोई भी कोड ऑफ करवाना हो तो वो हो सकता है। इसमें कैटली का अगर कोड आ जाए या सिस्टम टू लीन का या सिस्टम टू रिच का कोड आ जाए तो वो भी इसमें ऑफ़ किया जा सकता है। इसमें इसके अलावा कोई और मसला भी आएगा इंजेक्टर के अलावा, तो इसकी चेक लाइट वगैरह ऑन होगी। सिर्फ इंजेक्टरों का कोड ऑफ होगा, जिसका कोड हम ऑफ़ करेंगे वही कोड सिर्फ ऑफ होगा। इसके अलावा कोई और भी मसला आएगा तो इसकी लाइटें वगैरह ऑन होंगी। क्योंकि विज़ल गाड़ी में अगर कोई भी लाइट हम चीट करवाएंगे तो वो डिस्प्ले पे शो होती है, इसलिए हम इसमें किसी भी लाइट को चीट नहीं करवा सकते। ये हमें सिस्टम से ही ऑफ़ करना पड़ेगा। तो हमने इसमें ऑफ़ किया है। ऑफ़ करने के बाद स्विच को ऑफ़ करके दोबारा ऑन करना है। ऑन करने के बाद ये गाड़ी स्टार्ट की है
तो इसमें से सारी लाइटें ऑफ हो गई हैं और गाड़ी बैटरियों पे भी मुकम्मल तरीके से जाएगी। अब ये गाड़ी को स्टार्ट किया है, गाड़ी ईवी पे है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।